To another very special episode of Your Britain. Yes, Your Britain, every Monday, 5 p.m. UK time, only on Country TV, Sky Channel 772. Yes, Sky Channel 772. And let me also remind you that on the background that you're seeing the Country TV appeal, this is going to be happening throughout this Christmas period. I've just been informed. So please, just for these couple of weeks, keep this in mind that many of the programs, in fact, all of the programs will have the Country TV appeal for this festive period. However, this is Your Britain. If you're regular waviers, you're very well aware of this program where we have a guest coming in, new faces, new topics, new subjects. We talk about issues that really, really affect us here in the UK and right across the globe. And for that reason, we have a special guest here in the studio. But let me also remind you, for whatever reason, if you've missed this evening's program, nothing to worry about. You can catch it this Friday, 2 p.m. UK time. Yes, there's another repeat taking place on Friday, 2 p.m. UK time. Also social media, Facebook, YouTube and many other channels which Country TV operates. You can actually catch me on my own Facebook page, which is Shehzad Iqbal. All the videos are uploaded there as well, and all the programs. So today we'll be talking about something which is affecting many people here in the UK, particular people from Pakistan and Azad Kashmir. Lately, we've heard the Prime Minister of Pakistan, Imran Khan, has given overseas rights to people in the UK and right across the globe. Now, we'll be talking to a senior politician from PTI. She's been with the party for many, many years. In fact, going back early years when Imran Khan came into politics, and then throughout the last couple of years when he was campaigning on the containers and so on. So a long activist who's been with the party for many, many years. We'll also be talking about something which is really, really shocking news to the PTI members politically, because they've just lost an election which took place yesterday, I believe. The results were devastating. So we'll be talking about that. And also something which has really crossed my mind, to be honest, and it's a very upsetting news maybe for many people who strongly believe in this, that the Prime Minister, Imran Khan, is saying that due to people being disturbed early morning, as you know, in our religion as Muslims, we have to pray five times a day. But Imran Khan, at this particular moment, President of Pakistan, is saying that we shouldn't be disturbing people in the morning. So therefore, the Fajr Azan in the morning should be made indiscreet, or should not be made upon mosques and so on, where people can hear the voices right across the villages and cities and towns. Now, this is something which is very, very upsetting news for all the Muslims, to be very honest with you. But generally, for those who have voted PTI, and what we see in the coming weeks, months and years, God knows which way PTI is heading for at this particular moment. But anyway, we'll take one question at a time. Let me very briefly introduce you to my very respectable guest, Rani Arif, who's the representative, senior representative and a spokeswoman of Pakistan Tehreek-e-Insaf here in the UK. She's held many, many responsible positions within the party, and of course she's also working for PTI at this particular moment. So let's welcome her to the show, and to be honest, it's a very sensitive show this evening, but we'll see how she will be managing to answer some of these questions that I will be putting forward to her. Rani Arif, welcome to Your Britain and welcome to Country TV. Thank you so much. First of all, I would like to thank you for inviting me in Country TV. So, आप सबका जो Country TV है, इन जो यहाँ programs कर रहे हैं, उन सबका भी बहुत शुक्रिया मैं अदा करती हूँ कि उन्होंने मुझे इस अहम अपने जो government पाकिस्तान की उसके मौजू पर invite किया है. तो मैं आपका भी थैंक यू कहना चाहती हूँ शहजादे पॉल सर. आपके हमेशा प्रोग्राम आते रहते हैं और मैं देखती हूँ कि माशाल्लाह बहुत अच्छे प्रोग्राम होते हैं और बाकायदा उसका एक मॉरल होता है. तो थैंक्स अगेन बाजी, एज ऑलवेज यू वेलकम. मैं ये चाहता हूँ कि जो हमारे ब्रेकिंग इश्यूज़ हो, जो हमारे जिन इशू से कम्युनिटी को भी दिलचस्पी हो, क्योंकि अक्सर तो आप टीवी रेडियो पे देखें तो ऐसे भी प्रोग्राम चलते हैं जो बस
टाइम के लिए, टाइम पूरा करने के लिए होते हैं, तो मेरे पास तो इतना टाइम नहीं है कि मैं बस वो कहते हैं ना कि स्लॉट फिलिंग करूं। तो इसके हवाले से मेरी ये कोशिश होती है कि जो भी प्रोग्राम मैं करूं, चाहे वो सियासी हो, मजहबी हो, चैरिटेबल हो, सोशल हो, कोई भी हो, उसमें कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन हमारी कम्युनिटी को मिले। तो इसके हवाले से आज का जो प्रोग्राम है, असल मैंने प्रोग्राम कोविड के हवाले से भी करना था, क्योंकि अभी तो रेट्स आपके सामने, यहाँ पे वेल्स को भी इन्होंने लॉकडाउन कर दिया है करने वाले अंडर 26, 27, उसके बाद ये स्कॉटलैंड के हालात आपके सामने हैं, अभी यूके की ये अभी रूमर्स या ये इन्फॉर्मेशन आ रही है नेशनल मीडिया के हवाले से कि यहाँ पर भी लॉकडाउन करेंगे अप्रॉक्सिमेटली 2 वीक्स। तो ये काफ़ी सीरियस इश्यूज़ हैं हमारे पास, लेकिन ये जो मौजूद था ओवरसी वोटिंग का, ये तो गालबन 2-3 हफ्ते हो गए कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने, हाँ बिल्कुल, ये रफली को 2-3 मेरे हिसाब से हो, लेकिन हमें फिर टाइम नहीं मिला कि लास्ट वीक में भी ऑफ था, तो फिर टाइम नहीं वाला मिला कि इस प्रोग्राम को हम कवर करें। लेकिन मैं आपसे सबसे पहले तो ये पूछना चाहता हूँ कि आया इमरान खान, जो अभी तो इनका इसका 3रा साल है एज ए प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान, चाहे वो उसने अच्छा रोल अदा किया या कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये तो एक सेपरेट इशू है, लेकिन उसमें भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले, और सॉरी व्यूअर्स, लेट मी रिमाइंड यू, इफ यू डू वांट टू कॉल इन, द स्टूडियो नंबर्स आर ऑल ऑन योर स्क्रीन, प्लीज फॉलो द स्टूडियो नंबर्स ऑन योर स्क्रीन एंड यू कैन कॉन्टैक्ट अस टू व्हाट्सएप एंड द फोन नंबर्स दैट आर ऑन योर स्क्रीन एट द मोमेंट। आई कांट प्रॉमिस टू टेक एवरी कॉल, बट आई ट्राई माई लेवल बेस्ट टू रीड आउट द क्वेश्चंस थ्रू व्हाट्सएप। अच्छा बाजी, तो अभी मैं बात कर रहा था कि ओवरसी के हवाले से, ये पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री में हुआ कि ओवरसी को इसने मौका दिया है, जो अच्छी बात है, ओवरसी को मौका दिया कि भाई आप यहां अपने घर बैठकर आप वोट करें। तो इसके हवाले से मुझे ये बताएं कि इसके एडवांटेजेस क्या है और इसके डिसएडवांटेजेस क्या है, क्योंकि मेरे हिसाब से एडवांटेजेस के ये होंगे कि चलो जी इक्वली इक्वल अपॉर्चुनिटी के हवाले से सबको ये मौका दे रहा है, लेकिन डिसएडवांटेजेस में भी ये भी हो सकता है कि इसमें पॉलिटिकल करप्शन वोटिंग के हवाले से या इस किस्म के हवाले से, लोग अगर मतलब दूसरी पार्टियों से अगर थोड़ा सा उनको हराने की कोशिश में हो, तो ये काफ़ी चीज़ें इसमें फिर इन्वॉल्व होती हैं। ये मुझे फिर ये भी आप कहेंगे नहीं जी, ये आईडी आपका होना चाहिए, आपका शनाख्ती कार्ड होना चाहिए, नंबर होना चाहिए, ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, तो इस तरीके के साथ ये वोटिंग होती है, वो तो सब मेरे पास इलम है, लेकिन फिर भी इन सिलसिलों में काफ़ी करप्शन पैदा हो सकती है या लोग इसको मिसलीड शुरू कर देते हैं कि इसको चलो जी हम मिसलीड अब इससे फ़ायदा उठाने की बात वो शुरू कर देते हैं। तो इसके हवाले से मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, इज़ योर प्राइम मिनिस्टर राइट फॉर ओवरसी वोटिंग? फ़र्स्ट ऑफ ऑल आपने ये तो वाकई जो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जो वोटिंग इमरान खान साहब ने, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जो ये कदम उठाया, और ये मैं कहती हूँ बहुत बड़ा जो राइट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का था उन्होंने दिया, और इसको हम इसको खैर मकदम, इस इकदाम का खैर मकदम करते हैं हम तमाम ओवरसीज़ पाकिस्तानी। आप जानते हैं कि हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जहाँ जहाँ पर बसते हैं, यानी यूके में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में, हॉलैंड में, सऊदीया में, जहाँ जहाँ पाकिस्तानी आबाद हैं, मैं अगर यूके की बात करते करूँ तो 70-80 लाख के करीब, 70-80 लाख के करीब जो उनसे हैं हमारे पाकिस्तानी जो हैं, वो चाहते हैं, वो वोट्स के इस चीज़ से महरूम हैं। तो मैं समझती हूँ कि इमरान खान साहब ने हमें एक और राह मुतय्यन की है, जिस राह को हम चलकर हम यहाँ रहकर अपने मुल्क पाकिस्तान को एक बेहतरीन आने वाले वक्त मुस्तकबिल में बेहतरीन एक अच्छा एक फ्यूचर दे सकते हैं। क्योंकि आपको पता है जिस वक्त इलेक्शन के दिन होते हैं तो यहाँ से लोग जाते हैं महंगा से महंगा टिकट लेके पाकिस्तान सिर्फ वोट कास्ट करने के लिए, कि वोट कौम की अमानत है, सिर्फ वोट के लिए नहीं, वोट के लिए भी बहुत से लोग ऐसे हैं, मेरी फ्रेंड्स हैं बहुत से, कहते हैं हम वोट किसके, मेरे कज़न खड़े हैं, मेरे भाई खड़े हैं, मेरे अबू खड़े हैं, वो वोट कास्ट करने के लिए जाते हैं। और ये काम बहुत अच्छा हो कि यहाँ रहकर आप अपने इलाके के अपने जो जो आपका अपना जो नुमाइंदा होगा उसको यहाँ रहकर आप वोट दे सकते हैं और आपके वहाँ पर वोट कास्ट किए जाएंगे और वहाँ पर बाकायदा काउंट किए जाएंगे। और मैं ये समझती हूँ, दूसरा आप बात करते हैं डिसएडवांटेज की, तो मैं समझती हूँ कि देखें अगर आप नेगेटिव और पॉजिटिव के पहलू को अगर आप गिनते हैं ना, तो वो आप छोड़ दें, नेगेटिव पॉजिटिव हर चीज़ में मौजूद है। अगर एक फ़ोन को ले लें, टेक्नोलॉजी को ले लें, आप क्या समझते हैं कि आप उसको यूज़फुली बना सकते हैं? आप उसको अगर देखा जाए तो उसके बहुत से डिसएडवांटेजेस भी हैं। ठीक है, हर चीज़ का
लेकिन हमेशा आप उसको पॉजिटिव पहलू से देखिए। मैं समझती हूँ कि पॉजिटिव पहलू से अगर देखा जाए तो हमारी, लेकिन हमारा जो यहाँ पे ड्यूटी हमारी जो है ना, यहाँ पे हम बैठे हुए हैं, हमें तो पॉजिटिव भी देखना पड़ता है और नेगेटिव साइड भी देखना पड़ता है। लेकिन एज अ पार्टी मेंबर तो आप तो यही कहोगे नहीं जी उसको पॉजिटिव देखा जाए। आपकी बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ आपकी बात से, लेकिन जो मेरे व्यूअर्स हैं वो कहेंगे ना ये तो हो गया ना एक तरफ की स्टोरी के जी सब कुछ पॉजिटिव है, नेगेटिव हमेशा पॉजिटिव के साथ नेगेटिव भी होता है। मैं आपकी बात बिल्कुल अंडरस्टैंड कर रही हूं, मुझे तो सवाल आपसे वो पूछने पड़ेंगे, अंडरस्टैंड कर रही हूं आपकी बात, सवाल है। हां नहीं अंडरस्टैंड कर रही हूं बिल्कुल बात, क्योंकि देखिए करप्शन की जहां बात की जाती है ना आप उसकी बात तो करें ही ना। क्यों मैं इसलिए कहती हूं कि मैं कहती हूं यहां रहकर भी अनफॉर्चुनेटली मैं जिक्र नहीं करना चाहती, मुझे दुख होता है इस बात से कि कई ऐसी पाकिस्तानियों के सिस्टम में जहां पर अभी भी कुछ चलती रहती है। अच्छा कि आपके आपका कोई आपको कोई काम भी जो है ना बगैर किसी ताल्लुक के नहीं हो सकता, स्पेशली करप्शन और चीज होती है। ताल्लुक की बात जहां पर यह है कि जब तक आप उनको कुछ ना कुछ खुश करें, जैसे कि हमारे पाकिस्तानी इदारे हैं बिल्कुल गिव एंड टेक की बात करते हैं। मैं इसलिए बात करती हूँ कि हमारे अनफॉर्चुनेटली हमारे पाकिस्तानी बर्तानिया में रहने के बावजूद भी अगर देखा जाए यहाँ बर्तानिया की गवर्नमेंट लॉ कानून जितने भी यहाँ के हैं, अगर आप रोड भी क्रॉस करते हैं तो उसका भी एक लॉ मौजूद है, बेशक है। लेकिन हमारे पाकिस्तानी जहाँ पर भी चले जाएं थोड़ा बहुत उन लोगों में ये चीज़ बहुत मुश्किल से आती है। मैं हकीकतन बात कहती हूँ, अगर जो इस चीज़ को समझता है अंडरस्टैंड करता है, मैं कहती हूँ ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ा नॉलेजेबल है वाली बात है। पाकिस्तान की जहाँ बात, पाकिस्तान में तो आपको पता करप्शन, इमरान खान साहब कितना बेचारे कोशिश करें, जितनी भी कोशिश करें कि करप्शन को कभी ख़त्म नहीं कर सकते, बल्कि वो दिन ब दिन ज़्यादातर ही होती चली जा रही है। और यहाँ पर इलेक्ट्रिक वोटिंग की बात की जा रही है, इलेक्ट्रिक वोटिंग के सिस्टम में चले उसकी बात हम करते हैं, तो मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ा एक खैर मकदम इसका है वर्सेस पाकिस्तानियों के लिए। और देखें अब ये नवाज शरीफ ने और ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग वालों ने कहा है कि जनाब के ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बाहर के लोग क्या दर्द समझे पाकिस्तान का। तो मैं समझती हूँ कि हम यहाँ रहकर हम अब देखें कि रीढ़ की हड्डी कहा गया है, इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी कहा गया है ओवरसीज पाकिस्तानियों को, पाकिस्तान की मौशियत के हर मैदान में हम लोग उनके साथ होते हैं, हमारे बहन भाई होते हैं, माँ बाप होते हैं, आपके जितने खानदान रिश्तेदार, आप यहाँ से पैसे पाकिस्तान भेजते हैं, यकीन जान वहाँ का चूल्हा चक्की जो भी है हम लोग यहाँ बैठ कर वहाँ से वहाँ का चलाते हैं ना। कि अब चार भाई हैं, दो भाई हैं, बहनें हैं, कमाती हैं, पाकिस्तान भेजते हैं किसके लिए, अपने मुल्क पाकिस्तान के लिए ना, वो पाकिस्तान पर खर्च होता है ना। तो मैं ये समझती हूँ कि वो ये मत कहें कि वो तो ऐसी बात है कि आज कल लोग जिन्होंने इमरान खान को वोट दी थी या एक आदमी ने दिए थे या दो ने दिए थे या दस ने एक फैमिली के दिए, वो तक कह रहे हैं हाथ बांध के कह रहे हैं कि खुदा रा कब इसका ये वक्त पूरा होगा, हमारी जान छुटे, हमारे तो जो चूल्हे की बात आप कर रही हैं ना, ये तो हमारे चूल्हे भी इसने बंद कर दिए। कम से कम जो मियाँ साहब थे या पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, क्योंकि दो अपोजिशन पार्टी तो वही है ना, बाकी तो छोटी पार्टी हैं, लेकिन वहाँ हमारे चूल्हे तो नहीं बंद है ना। वहाँ पेट्रोल में आपने देख लिया उसने क्या किया आपके सामने, लेकिन पेट्रोल की बात एक मिनट थोड़ा सा आपको ये सुन, मैं आपको पूरा टाइम दूंगा, आप आराम के साथ बात दिल खोल के बात आपने करना, तसल्ली के साथ पूरा हमारे पास अभी पूरा 45 मिनट्स है हमारे पास, आप बिल्कुल ना घबराएं। मैं आपसे ये कहने वाला था कि उस वक्त लोग ये कह रहे हैं, मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ जो हम जब प्रोडक्शन टीम हम ये प्रोग्राम करते हैं तो थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हम गैदर करते हैं, उस पर बेस करके बात आगे करते हैं, और जो हमें जनरल इन्फॉर्मेशन हमारे पास जो अब मैं आपसे ये बात करना चाहता हूँ, जो लोगों की बातें आप कह रही है कि उनके चूल्हे अभी तो उनके चूल्हे बंद हो गए हैं, सीधी जो बात है, बिजली उसकी हालत आपने देखी है, गैस की हालत आपने देखी है, पेट्रोल की हालत आपने देखी है, आगे मैं आपको खाने की हालत आपने देखी है, रेस्टोरेंट की जो प्लेट आपको 100 या 50 रुपये की गोश्त की या दाल की मिली थी वो अभी 250-300-400 तक चली गई है, वो तो आपके सामने है, सब मुझे कहने की जरूरत ही नहीं। तो इसलिए लोग ये कह रहे हैं कि भाई खुदा रा कि कब ये टाइम पूरा होगा तो हमारी जान छूटेगी इससे, क्या आया ये सच्ची बात नहीं है? देखिए इस वक्त महंगाई पूरी दुनिया में है, इस वक्त जो रेट महंगाई का रेट है ना पूरी दुनिया में बढ़ा है, आप देख लें। इमरान खान साहब की बात करते हैं, क्या पहले नवाज शरीफ के दौर में कितनी चीज़ें सस्ती हो गई थी,
इतना जुल्म नहीं था लेकिन अब देखिए मैं मानती हूँ, लेकिन अब आप देख सकते हैं पाकिस्तान में, कल परसों दो तीन दिन पहले की बात है कि इंटरव्यू एक ले रहा था किसी का, तो अब कहते हैं कि ये देखें कि कराची के वो एक फेमस स्ट्रीट पर खड़ा हुआ था, तो कहते हैं कि वहाँ पर रेस्टोरेंट था, कहते हैं यहाँ पर सब बाइक नहीं खड़ी हैं और जितनी रोड पर चलने वाली गाड़ियाँ सब न्यू हैं और यहाँ 2000 एक डिश की प्राइस है। आप ये कहेंगे आम रूटीन में ये हिसाब है, ये हाल है कि लोग बैठे हुए, तो वीकेंड जो हॉलीडेज होते हैं वीकेंड पे कितना यहाँ पे रश होता होगा। हमारी पाकिस्तानी आवाम के पास अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी कुछ है, और लेकिन अगर हकीकतन बात देखी जाए, अगर उसको नेगेटिव पहलू में देखा जाए, तो गरीब आवाम बहुत ज़्यादा पिस रही है इस टाइम, गरीब लोग ज़्यादातर। लेकिन अगर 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 आप मिडिल क्लास के लोगों को देखें या ओवर सोसाइटी, मेरी बहन वो भी रो रहे हैं। नहीं, रो तो ज़रूर रहे हैं, लेकिन आप इंटरनेशनल मीडिया पे देखें, कोई चैनल से आप खोल कर देखें, कोई चैनल आप स्काई का कोई चैनल आप देखें, वहाँ पे यही इंफॉर्मेशन आ रही है, यही लोग रो रहे हैं। मिडिल क्लास वाले कह रहे हैं कि इसने हमें ख़त्म कर दिया है, जो हालात इसने अभी पकड़ा हुआ है, ठीक है, और ये 2 साल क्या है, 3 साल तो इसने गुजारा कर लिया है, आगे 2 साल शायद मेरे हिसाब से जो कि शायद इससे पहले इलेक्शन वो कॉल आउट हो जाए, क्योंकि लोग अब सर्वाइव नहीं कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। देखिए, इमरान खान साहब बड़े हॉनेस्ट किस्म के पर्सन हैं जी, और इसके अलावा अगर देखा जाए उन्होंने हर चीज़ पर उन्होंने काफ़ी कंट्रोल किया है। किस चीज़? मैं समझती हूँ कि गैस भी महंगा, मेरी बहन, खाना भी महंगा, पेट्रोल भी महंगा, लेकिन ये सब जो है किसको आप जिम्मेदार ठहराते हैं? पिछली गवर्नमेंट को। अब देखिए हमारे पाकिस्तान का इस वक्त कितना कर्जा चढ़ चुका है, कितना कर्जा है पाकिस्तान पर। अब वो पाकिस्तान का कर्जा जाहिर सी बात अब आप पाकिस्तान इतना बुरा हालात में अगर इमरान खान साहब को मिला है पाकिस्तान में, तो जाहिर सी बात है उसको एक टाइम तो लगेगा ना, एक टाइम तो लग गया तो मैं कहती 3 साल क्या चीज़ है। आवाम खुदकशी कर रही है, आपने कितने सोशल मीडिया पे देखे हैं स्टोरीज और नेशनल न्यूज़ में आप देख रही है लोग और बच्चे खुदकशी कर रहे हैं, भूखे मारे हुए, जिनके पास कोई खाने का पैसा नहीं, पीने का पैसा नहीं, तालीम का पैसा नहीं है, वो खुदकशी कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि 2-3 साल इनको दें और 2 आगे और दें, 5 साल ये पूरे करें, उसके बाद तो मैं अभी मुझे नहीं पता, लेकिन जो मुझे हालात नज़र आ रहे हैं एज ए एंकर मैं आपको ये बता रहा हूं कि हालात ऐसे सिचुएशन नजर आ रही है कि शायद 5 साल के बाद कोई इसकी चांसेस भी नहीं है कि ये दोबारा प्राइम मिनिस्टर बने, और पीटीआई तो इस तरह स्वाइप हो जाएगी जिस तरह बस आई थी इसी तरह चली जाएगी। मुझे तो ऐसे हालात नजर आ रहे हैं, मैं शायद गलत भी हो सकता हूं, लेकिन मैं जो मेरे सामने जो है मैं तो वही बयान करूंगा आपको जो मैं समझता हूं, इन माई ओपिनियन, हर आदमी की ओपिनियन होती है, कोई राइट रॉन्ग तो होता ही नहीं ओपिनियन में, लेकिन दैट्स हाउ आई एम सीइंग इट, क्योंकि लोग काफी तंग पड़े। चलो मैं थोड़ा सा वापस आऊंगा इस मौजू पर। मियाँ साहब आजकल बड़े खुश लग रहे हैं, मियाँ साहब कह रहे हैं बस जी सुबह होवे तो शाम होवे तो मैं पाकिस्तान हुआ। मियाँ साहब बड़े खुश लग रहे हैं, पता लग रहा है कि मियाँ साहब जी हुकूमत आ रही है। इस तो बाद बिलावल साहब वो कह रहे हैं कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर तो मैं तो हूँ ही, मैं बाकी तो बात ही छोड़ो, पोलिटिकल किसी और पार्टी की बात ही छोड़ो, नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर तो बिलावल बनेगा। तो इन दोनों के हवाले से क्या आपकी राय है? देखिए आप इमरान खान साहब की बातें इतनी करते हैं, बिल्कुल मरियम नवाज की भी, बिल्कुल करें। देखिए मेरी बात सुने, बात ये है ना कि वही बात आ जाती है आखिर में, चोरों नहीं आना है। जब देखिए जब एक ईमानदार इंसान आता है वो कुछ अपनी सख्तियाँ भी, स्ट्रिक्टनेस भी वो रखता है, बिल्कुल रखता है, और वो थोड़ा बहुत बर्दाश्त करना पड़ता है। हमारी बहुत सी आवाम जो उनसे बेखबर है इस चीज़ से, और जो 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 इस चीज़ को समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं, वो ये समझते हैं, वो कहते हैं, और वो बाकायदा कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं इस चीज़ से, अपनी इस गवर्नमेंट से, कि जनाब के एक वक्त आएगा इमरान खान अब आहिस्ता आहिस्ता उस चीज़ को उस लेवल तक ले आएगा। लेकिन जो लोग कहते हैं कि जनाब के रात हो और दिन हो और जादू की छड़ी हो और हर चीज़ ठीक हो जाए, तो ऐसा तो नहीं हो सकता ना। नवाज शरीफ 5 साल की मैं बात अब कर रहा हूं, 5 मिनट की बात नहीं कर रहा हूं। अब नवाज शरीफ की आप बात कर रहे हैं कि उसने तो खुश होना ही है। अच्छा, वो क्यों खुश होगा? अब आप मुझे बताएं, हजारों करोड़ों लोग देख रहे हैं, आप बताएं ना वो क्यों खुश हो। मैं बताएं अब आप सबसे पहले ये कहाँ के मोहब्बे वतन है जी? अच्छा ठीक है, ये कहाँ के मोहब्बे वतन है जो जो के अपने मुल्क को छोड़कर अच्छा इन मुल्कों में बैठे हुए हैं, अपने मुल्क का पैसा ला के इस मुल्क पर इन्वेस्ट किया हुआ है। आपको पता है यहाँ पर टैक्स की छूट ही नहीं है।
अच्छा। यहाँ पर टैक्स आपको पे करना पड़ता है, कितना पाकिस्तान के गरीब आवाम का टैक्स का पैसा लेकर तुम लोगों ने यहाँ प्लाजे बनाए हुए हैं, तुमने यहाँ पर फ्लैट्स लिए हैं, तुमने वहाँ पर क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, और यहाँ पर आप गिल्टी भी किया है, वो भी गलत बिल्कुल बिल्कुल। और इसके अलावा जैसे आपको पता है कि यहाँ पर टैक्स, लेकिन लोग क्यों दुआएं क्यों मांग रहे हैं कि अपने नहीं पता ना, बहुत से अपने मियां साहब वापस आए, एक बार हमारी जान छुड़ाएं, हमें कम से कम कोई रिलीफ मिलेगा, जान छुड़ाएं इस आदमी से हमारी। नहीं, वही वजह है ना कि बहुत से लोग बेखबर हैं, उन्हें नहीं समझ कि कैसी ये क्या उनको वो क्या वो चाहते हैं कि बस हमें रोटी सालन बस मिल जाए, उन्हें ये नहीं पता मुल्क की मईशत खतरे में है, उनको इकॉनमी हमारी जो दिन ब दिन डूबती जा रही है। अगर इन लोगों के हाथ मजीद और पाकिस्तान लगा मजीद, अब आप मुझे बताएं, यहाँ से मैं छोटी सी बात करूँ, मैं तो कुछ नहीं बता सकता, इस बात है कि अच्छा। मरियम नवाज के बेटे की शादी हुई है, मरियम नवाज के बेटे अच्छा मरियम नवाज साहबा ने 10-10, 20-20 लाख का एक एक जोड़ा, तो जो कहां से, तो क्या फर्क नहीं कहां से लिया, नहीं ये मुझे बताएं कि क्या नहीं ठीक है, इंडिया हमारा हमसाया मुल्क है, डजंट मैटर, हम उनके साथ हैं, हमारे जज्बात हमारे एहसास बिल्कुल, लेकिन क्या अपनी पाकिस्तान मुल्क में क्या वो नहीं थे बनाने वाले ड्रेसिंग, नहीं फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता, सियासी लीडर्स को पड़ता है। अगर एक आदमी अगर उसने बच्ची की या बच्चे की शादी की, मैं इस सवाल पे आऊंगा, let me remind you, our country TV appeal is running throughout this festive period, as you can see on the back of the screen, normally we have our own promos at the back of the screen, but due to this festive period, we're having the Kanchi TV appeal on all the programs. So please support Kanchi TV. We need your support, so we can continue broadcasting fantastic programs in your living rooms, in your houses, in your homes. So please support us. Every penny is worth it to us. So please do support us for this great cause. Inshallah, in a couple of next days or something, I will be sitting on a couple of the appeals myself. It's just a short. Of time, but I will be here myself as well. I can't promise when and where, but meanwhile, every program that is being broadcasted now, please support the programs throughout these couple of weeks, this festive period, and of course throughout the New Year's as well. So मेरे जितने भी बहन भाई हैं, दोस्त हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि भाई आप कांची टीवी की जो अपील है, अक्सर तो आप देखते हैं कि हमारा अपना प्रोमो होता है जो हमारी स्क्रीन पे होता है, जब आप अपना अपना प्रोग्राम जो प्रेजेंटर करते हैं, लेकिन ये जो अभी फेस्टिव पीरियड है, क्रिसमस का पीरियड है, यहाँ पर हर साल की तरह हम 2-3 हफ्ते जो है ना वो ये कांची टीवी अपील चलाते हैं नॉन स्टॉप 24 आवर्स, तो जो भी प्रोग्राम आएंगे आप यही देखेंगे कांची टीवी अपील। तो इस टीवी, ये आपका टीवी है, आपने इसको चलाना है, आपके प्यार के साथ, आपकी सपोर्ट के साथ ये टीवी चल रहा है। अगर हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, ये तो आपका प्यार है, आपकी सपोर्ट है, इतने इतने अच्छे प्रोग्राम आप देख रहे हैं, अवेयरनेस के प्रोग्राम देख रहे हैं, म्यूज़िक के देख रहे हैं, रिलीजियस प्रोग्राम देख रहे हैं, कम्युनिटी के वाले से प्रोग्राम देख रहे हैं, तो ज़ाहिर है कि इसका भी खर्चा होता है। तो इसके हवाले से मैं आप दोस्तों से, बहनों भाइयों से रिक्वेस्ट करूँगा, जो कुछ आप ईज़िली अफोर्ड कर सकते हैं, आप कांची टीवी की जो लाइव अपील अभी चलेगी, इसके बाद भी चलेगी और बाकी दिनों में भी चलेगी, ज़रूर टीवी को आप सपोर्ट करें कि हम हमेशा की तरह अच्छे अच्छे प्रोग्राम आपके सामने लेके आएं। और सब प्रेजेंटर्स की यही कोशिश होती है कि उसका प्रोग्राम अच्छा हो, एक से बढ़कर एक प्रोग्राम उसका अच्छा हो, मेरी भी यही कोशिश होती है और मेरी पूरी टीम की यही कोशिश होती है, जितने भी हमारे प्रोड्यूसर डायरेक्टर, जितने भी हमारे हैं CEO ट्रस्टीज, यही कोशिश होती है कि अच्छे से अच्छे प्रोग्राम आपके लिए पेश करें। तो आपका भी ये फ़र्ज़ बनता है कि जो कुछ आप आराम के साथ कम्फर्टेबली अफोर्ड कर सकते हैं, आप कांची टीवी को ज़रूर सपोर्ट करें। थैंक यू। अच्छा, अब मैं चल रहा था, हाँ, और लहंगा हो, सूट हो, आजकल तो एक तो लहंगा होता है ना, फिर आजकल नाम भी काफ़ी है ना, वो कहते हैं चूड़ी होती है, फिर पजामा होता है, पता नहीं कितने कितने नाम है, मुझे नहीं पता है, लेकिन अक्सर मेरा भी वास्ता पड़ता रहता है अपनी बहनों से, और तो मुझे काफ़ी इन्फॉर्मेशन आती रहती है कि ये भाई आपको नहीं पता ये नए नए सूट अभी निकले हैं, तो इन पर आप ज़रूर प्रोग्राम करें, तो मैं उन पर भी प्रोग्राम करूँगा आने वाले दिनों में, तो कि नए नए नाम निकले, लेकिन चाहे उसने लहंगा लगाया या चूड़ी लगाई है या पजामा सूट लगाया, जो भी लगाया, कहने का मतलब
प्रॉब्लम मेरी बहन ये है कि वो आज से प्राइम मिनिस्टर नहीं बने, 60 साल से वो प्राइम मिनिस्टर हैं या 40 साल से या 30 साल से, एक खानदानी फैमिली के तल्लक है। अगर वो बच्चे की खुशी में 10 लाख का लहंगा लगा रही है या 5 का या 2 का, तो उसमें या इंडिया से बनवा रही या कनाडा से बनवा रही या रशिया से बनवा रही या जापान से बनवा रही, दैट इज़ अ इनरेलीवेंट वो सब्जेक्ट इशू है, वो तो बेसलेस एक आर्ग्यूमेंट है। कहने का मतलब यह है कि मियाँ साहब इसलिए खुश हैं कि भाई मैं वापस जाऊंगा और लोग मुझे सपोर्ट करेंगे, और वाकई मैं आपको बता रहा हूं लोग उनका इंतज़ार कर रहे हैं कि मियाँ साहब आएंगे और हमें थोड़ी सी रिलीफ मिलेगी। दैट्स द रीज़न, मुझे इससे ज़्यादा नहीं पता। आगे आ गई बिलावल भाई की बात। तो बिलावल भाई अभी तो नए नए इस फील्ड में हैं, कुछ अरसा हुआ है, लेकिन असरात ऐसे मुझे नज़र आ रहे हैं कि नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर के लिए वो बिल्कुल रेडी हैं। तो इसके हवाले से मैं आपसे बात करना चाहता हूं, क्योंकि आपको पता हमारे मुल्क के अंदर तो पाकिस्तान अवाम भी चुनती है और इदारे भी चुनते हैं, ये तो आपको भी पता है। तो इसलिए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये दोनों क्यों आजकल खुश हैं? जारी सी बात है, उनको बहुत ज़्यादा इमरान खान अवाम ऑफकोर्स वो महंगाई का काफ़ी एक शोर है हमारे मुल्क पाकिस्तान में। जी जी। और महंगाई का शोर होने के नाते जनाब वो फ़ायदा उठा रहे हैं, और जब से ये गवर्नमेंट बनी है तब से लेकर अब तक इन्होंने जलसे जुलूस और ये वो के, क्योंकि ये पसंद ही नहीं करते खान साहब को हमेशा ये लोग। अगर काम देखिए, मैं ये नहीं कहती हूँ कि इमरान खान ने काम किया या नवाज शरीफ ने किया या बेनज़ीर ने या फिर बिलावल जरदारी ने, जो भी, लेकिन मैं कहती हूँ कि जो भी काम अच्छा करे उसके काम को खैर मुकदम करना चाहिए। बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल। आगे जो सवाल मैं आपसे पूछूंगा ना, उसके बाद में पूछूंगा खैर मुकदम करें या ना करें। एक सेकंड, हमारे पास एक कॉल है। हेलो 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 कांची टीवी यो ब्रिटेन, हेलो। चलो कॉल ड्रॉप हो गई है। अच्छा आगे मैं चलता हूँ, थोड़ा सा इलेक्शन के रिजल्ट्स के हवाले से। ये तो एक शॉकिंग न्यूज़ है आपके लिए, बड़ा अफसोस है कि एक प्राइम मिनिस्टर जो बड़ी उम्मीदों के साथ बैठा हुआ है कि मैं ये भी करूंगा वो भी करूंगा, बहुत अच्छा इंसान है, मैं आपको पॉलिटिकल डिफरेंसेस साइड पे रख के कह रहा हूँ कि ही इज़ अ जेन्युइन मैन, अ ट्रस्टवर्दी ऑनेस्ट मैन, इसमें कोई डाउट की बात है ही नहीं है ना, ना कोई आर्ग्यू कर रहा है। बिल्कुल। आगे आ गया पॉलिटिकल डिफरेंसेस, वो और एक इशू होता है। अब इलेक्शन जो कल हुए आपके, बहुत बुरी हालत हुई है पीटीआई की। उम्मीद तो ये थी कि पीटीआई आप तो किसी और को मौका नहीं देने वाली, ना देगी 2024 तक या 25 तक, जब भी आपके इलेक्शन आने वाले हैं। तो ये क्या हुआ कल को, ये मुझे बताएं। देखिए वही बात, मैं वही आके यही बात करूंगी ना कि हार जीत तो मेरे ख्याल में हेलो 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 जी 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 हेलो जी जी भाईजान आपका नाम? हेलो, मैं यहाँ बर्मिंघम तो बोल रहा हूँ। जी जी, ये बड़ी अच्छी आप टॉपिकल बातें कर रहे हैं। अब देखें ये इमरान खान जो है ना अपनी हर स्पीच में ऑपोजिशन को ये करप्शन और ये गदा शरीफ और ये बिलाल ने मुल्क को लूटा है, लेकिन ये खुद 32 किनार के घर में रहता है, इसका खर्चा कहाँ से आता है? और आपने बड़ा अच्छा पॉइंट आउट किया है कि ये पाकिस्तान में बहुत महंगाई है, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं और बहुत परेशान है, क्योंकि मैं खुद भी पाकिस्तान 2-3 साल पहले गया था तो अच्छा। खुद भी मैंने ऑब्जर्व किया कि हर आदमी जो है महंगाई से बड़ा परेशान है। तो आई थिंक पीपल आर फेड अप विद दिस इमरान खान गवर्नमेंट एंड दे वांट समबडी एल्स टू टेक ओवर। नो प्रॉब्लम सर, थैंक यू वेरी मच। अभी मेरा दिल तो करता मैं आपसे और सवाल पूछूं, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है, तो नेक्स्ट टाइम के लिए मैं, चलो फिर अगर मौका मिला तो ये प्रोग्राम इसी मौजू पर फिर भी करेंगे। थैंक यू वेरी मच सर, बड़ी नवाजिश, थैंक यू जी। अभी ये भाई कह रहे हैं कि मैं पाकिस्तान से आया हूँ, जा रहा हूँ, आता जाता रहता हूँ, ये तो एक है। अभी मेरे पास इतने कॉल है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही कि सवाल मेरे पास बहुत है, मैं अगर कॉल की तरफ चला गया तो सवाल मेरे पूरे नहीं होंगे। तो चलो मैं बात कर रहा था इलेक्शन, अभी मेरे मैसेज भी काफ़ी आ रहे हैं व्हाट्सएप पर भी। अच्छा इलेक्शन रिजल्ट्स के हवाले से, एज अ पीटीआई मेंबर होने के नाते, क्योंकि मैं वुमेन विंग की एक्स प्रेसिडेंट रह चुकी हूँ अपने वेस्ट मिडलैंड की। अच्छा, देखा जाए बात यह है कि अभी भी हम लोग पीटीआई के लिए काफ़ी काम कर रहे हैं, क्योंकि मैं ये समझती हूँ कि खान साहब की पॉलिसियाँ बेहतरीन हैं, लेकिन जो उनके साथ जो टीम है ना,
खान साहब खुद तो परफेक्ट हैं, आपको पता है, ऑनेस्ट भी हैं और उनके पॉलिसियां भी बड़ी ज़बरदस्त हैं, लेकिन जो खान साहब के साथ जो काम करने वाले हैं वो मुझे वो अब नाम के अब नाम क्या आप सारे तकरीबन लेंगे, लेकिन कहने का अच्छा लेकिन मेरी बात सुने ना, बात ये है कि देखें जो काम जो काम उन्होंने सही किए हैं वो आपके सामने, जो काम जिन कामों में हम हमारा हमें ये इस चीज़ से हमें इस चीज़ से कोई सरोकार नहीं है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में नवाज शरीफ है, बिलावल है, इमरान खान है। मैं जनरल बात अगर करूंगी कि हमें अपने मुल्क पाकिस्तान से दिलचस्पी है, हमारा मुल्क पाकिस्तान सही बुनियादों पर इस्तेहकाम तरक्की करे, पूरे मुल्क मुल्क कौम में जो है उसका पूरी दुनिया में उसका एक नाम हो, हमें हमें अपनी सबसे जो मेन दिलचस्पी हमें मुल्क पाकिस्तान से है, तो अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान को तरक्की दे। और खान साहब ये मुझे इलेक्शन रिजल्ट का बताएं कि ये रिजल्ट क्यों ऐसे रिजल्ट आया। देखें रिजल्ट्स वही हमारे पास एक कॉल फोन में ये सोच लें आप जो सवाल ठीक है ठीक है ठीक है आप बात करें। हेलो कंच टीवी। हेलो जी गुड इवनिंग। इवनिंग सर, आपका नाम सर? मोहम्मद अफजल जर्मनी से बात कर रहा हूं। जी मोहम्मद अफजल साहब जी सर वेलकम सर। बात यह थी कि बचपन से लेके कुल्ले वाले या बगैर कुल्ले के लोग हैं वो बीबी के बारे में यानी कि वो पर्दा करे, वो अल्लाह की नेमतें ना देखे, सिर्फ मर्दों को अल्लाह की नेमतों को देखने की इजाज़त है या जानवरों को देखने की इजाज़त है, औरतों का हर चीज़ लपेटें और वो यानी कि ना उनकी तो बड़ी मेहरबानी है वो फिर भी मुंह से बात करती हैं, किसी और जगह से बात नहीं करती। तो ये जो महंगाई होती है ये तो पूरी दुनिया में आ गई है, जर्मनी में आ गई है, कोई पाकिस्तान में स्पेशल तो नहीं आ गई। अच्छा। मुश्किल हालात का जो है ना वो सब्र से मुकाबला किया जाता है। अच्छा। उसके लिए कुछ आइडिया दिए जाते हैं, कुछ बताएं, मसला बताएं कि महंगाई को दूर कैसे किया जाए, ये मसला हमारे अच्छा, सब के लिए है। अच्छा भाई अफजल भाई आप बता दें कि जिस तरह आपने कहा अब परचून की दुकान इमरान खान तो नहीं खोली, दुकानदार ने तो अपनी मर्जी से रेट लगाना है, अब वो आप हर दुकान में अब सबको मार दे क्या करे, ये तो आवाम ने खुद फैसला करना है कि उसने अपनी आवाम को सस्ता देना है सौदा या महंगा देना है। यहाँ पे रमजान के महीने में सस्ता सामान कर देते हैं, वहां पे महंगा कर देते हैं, हर चीज जो काम भी होता है वो उल्टा होता है, किसी पर ऐसे इल्जाम लगाया जाता है, किसी को ऐसी बुरा वाला कह जाता है, इंतजाम आवाम नहीं करना होता है, दुकानदारी आवाम ही कर रही है। हाँ बिल्कुल आपकी बात ठीक है कि आवाम ये जो वोट देती है, आवाम ये जो इनको बनाती है, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, और आवाम को फैसला करना चाहिए कि इनके साथ क्या सलूक किया जाए। बिल्कुल अफजल भाई थैंक यू वेरी मच सर, बड़ी नवाजिश। अच्छा जी बिल्कुल फैसला आवाम करती है, इलेक्शन जो है वोट आवाम देती है, उसके बाद इलेक्शन के बाद जो लोग बनते हैं वो भी आवाम की राय से बनते हैं, आवाम की वोट से बनते हैं, जब निकालना पड़े तो फिर भी आवाम उनको निकाले, जब उनको लाना पड़े फिर भी आवाम उनको लाए। तो जो ये भाई साहब कह रहे हैं कि ये जितनी रिस्पांसिबिलिटी है ना ये मोस्ट लाइकली आवाम की है। आप मुझे ये बताएं, मैं भाई साहब से तो नहीं बात कर रहा हूँ, उनकी तो अपनी ओपिनियन थी और अच्छी ओपिनियन थी। बिल्कुल बिल्कुल सही कहा। अच्छा, जिस मुल्क के अंदर आवाम को ख़रीदा जाए चाहे कोई भी पार्टी हो, स्पेशली गरीब, अगर आप अब उस मौजू पर उन्होंने बात की तो थोड़ा सा इशारा देना भी मेरे लिए मुनासिब है कि अगर आप विलेज में चले जाएँ, ग्राम महल्ले में चले जाएँ, छोटे जो हमारे गाँव होते हैं वहाँ पर तो इलेक्शन का टोटली डिफरेंट रुख है जिस तरह सिटी के अंदर होता है। सिटी के अंदर तो एक कंप्लीटली डिफरेंट इलेक्शन होता है, हमारे गांव के अंदर तो कंप्लीटली डिफरेंट इलेक्शन होता है, ये तो लोग नहीं मानेंगे। और हम नहीं कह रहे कि ये काम हो रहे हैं, हम तो वो बात कह रहे हैं जो सुनी सुनाई भी बात है कि जी ये भी होता है वो भी होता है, अभी मुझे नहीं पता है कि ये होता है या नहीं होता है, ना मुझे पता है ना आपको पता है ना हमारी प्रोडक्शन टीम को पता है, लेकिन हम तो वो बात कर रहे हैं जो सुनी सुनाई भी बात है कि नहीं जी आया ये भी होता है वो भी होता है, लोगों को भी खरीदा जाता है, पॉलिटिशियंस को भी खरीदा जाता है, लोगों को भी पैसे दिए जाते हैं वोटों के, ये तो हमारे मुल्क के अंदर चलता है ना, ये तो एक एक हर आदमी को मुझे पता है कि हर आदमी इस बात पर इतफाक करेगा, ये तो कोई ऐसा अनजाना आदमी हो जो कहे नहीं जी ये तो होता ही नहीं है, ऐसे तो होता ही नहीं है। जी इसके बारे में मुझे यही तो वजह है ना कि खान साहब ने करप्शन पर कितनी पाबंदियाँ लगवाई, लेकिन इसके बावजूद भी निचला तबका जो सा वहाँ पर करप्शन
बहुत आम है जी जी। अब आप वही बात आ जाती है कि वोटिंग की इलेक्शन की बात की जाए, एक काउंसलर वहाँ बनना, एक काउंसलर जब बनता है अपने इलाके का, वो उसको अलिफ बे नहीं पता होती और वो काउंसलर के लिए खड़ा होता है। यहाँ भी ऐसे कोई है, यहाँ पर भी है, यहाँ भी है, लेकिन वो अपना नाम भी नहीं लिख सकते, लेकिन वो कहीं ना कहीं यहाँ के, हमें सिलेक्शन से लेके जाएं, हमें काउंसलर बनाएं, लेकिन वो कहीं ना कहीं यहाँ के स्टक जरूर हो जाते हैं, यहाँ पर आगे तक नहीं जा सकते। पाकिस्तान में देखा जाए काउंसलर की सीट से लेकर अगली सीट तक, मैंने कि ऊपर वाली सीट तक, एमपी बनने तक, वहाँ पर आपको मैट्रिक, नॉन मैट्रिक, जिसने मैट्रिक भी नहीं किया था वो भी ऊपर तक चला जाता है, किससे, जेली डिग्रियों से। अच्छा, जिसके पास पीछे इसका बैक है, ठीक है, सियासी खानदान से है, ठीक है, पैसे वाला है, वो तो चल जाएगा। जिसके पास बैक भी नहीं है, सियासी खानदान भी नहीं है, या उसका पैसा नहीं है, वो कहीं ना कहीं जाकर कहीं ना कहीं स्टक हो जाता है, उसको पकड़ लिया जाता है, उसको सबके सामने, मीडिया के सामने उसको सबको नुमाया कर दिया जाता है। बहरहाल ये है, बात यह आ जाती है कि हमारी अवाम का भी बहुत बड़ा इसमें हाथ है, उसको बाशऊर, अवाम को भी बाशऊर होना चाहिए, वो भी सोच समझ के सिलेक्शन करें ना। अदारों का हाथ, मैं तो कहती हूँ उससे ज़्यादा आवाम का हाथ ज़्यादा है। अच्छा, हमारी हमारी जो आवाम है ना, आवाम देखिए, हमारा जमहूरी इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है। सुनी सुनाई बातों में भी ये भी मेरी बहन आता है कि इदारे इनको बनाते हैं और इदारे इनको फारिग करते हैं, सुनी सुनाई बात है ये। नहीं नहीं, सुनी सुनाई बातों पे आप यकीन ना करें ना, आपसे पूछ रहा हूं, आप नहीं, नहीं, सुनी सुनाई बात नहीं है, मैंने जहां तक एनालाइज किया है, मैंने जहां तक, नहीं तो आपसे पूछ रहा हूं, क्या पता इतनी, इस तरह की इतनी बात नहीं है। अच्छा, अदारे जो हैं ठीक है, इनको लाते भी हैं, लेकिन अवाम देते हैं, अवाम, मैं कहती हूँ अवाम अगर वोट का इस्तेमाल सही तरीके से करे ना, अवाम वोट का इस्तेमाल सही करे। अब आप बताएं कि वहां पर यानी कि अब इलेक्शन के दिनों में आपकी कितने लोग आते आपकी हैं? लैंडस्लाइड विक्ट्री जब 2 साल पहले हुई थी, उस वक्त आवाम ने अपनी वोट का अच्छा इस्तेमाल किया, बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया था, आज क्यों रो रहे हैं? देखिए नहीं, क्यों रो रहे हैं, कुछ भी नहीं, हम नहीं, ये नहीं कहते, हम ये नहीं, अभी भी आप कह रहे हैं, अभी भी कह रहे हैं पीटीआई हार गई है, और यानी कि बुरे तरीके से हार रही है, और वो जो उनसे दूसरे उसकी अपोजिशन पार्टीज हैं वो आगे आ मे भी उन्हें पीटीआई की गवर्नमेंट जो है जिस तरह सोचते हैं, जिस तरह वो चाहते हैं, उनको वो चीज़ नहीं मिल रही होगी। इस आदमी को कौन चला रहा है पीछे से, कोई आइडिया है आपके? प्राइम मिनिस्टर के जो थिंक टैंक है, जो इसके पीछे शायद कोई फॉरेन पॉलिसी है, शायद कोई और, को आपके दिमाग में आ रहा है? क्योंकि आप एक सीनियर पीटीआई रिप्रेजेंटेटिव हैं, वुमेन विंग्स की आप एक प्रेजिडेंट थी और बहुत बड़ा अहदा था, आप ये तो 100% तो नहीं कह सकती क्योंकि आप उनके साथ तो 24 देखिए अदारे जो से, आपकी व्यू क्या है कि कोई ऐसी थिंक टैंक है जो इस आदमी को गलत रास्ते पर डिक्टेट या गलत रास्ते पर लेके जा रही है, रॉन्ग फुटपाथ? नहीं, रॉन्ग फुटपाथ पे तो खैर नहीं जा रहे इमरान खान साहब, इमरान खान साहब बिल्कुल सही जा रहे हैं। लेकिन इसमें सबसे ज्यादा हाथ आर्मी का है, हमारी अपनी जो आर्मी है वो पहले की हाँ, उसी पे आ गई है उस पे, लेकिन हमारी आर्मी हर लिहाज से, मेरे आर्मी नहीं कहता, मैंने कहा था जो डिफरेंट इंस्टीट्यूशन इदारे हैं, लेकिन इमरान खान से वो पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, इमरान खान को वो पूरा तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं, वो समझते हैं कि ये सही बंदा है, वो सही इस मुल्क को सही तरीके से ट्रैक पर लेकर जाएगा। हमारी जो जो अपोजिशन पार्टीज हैं, नवाज शरीफ साहब है या फिर बिलावल, इन्होंने हमेशा अपनी आर्मी को बुरा भला कहा है और अदलिया को बुरा भला कहा है, लेकिन अगर देखा जाए इमरान खान साहब ने हमेशा कहा है कि अदलिया आज़ाद है और हमारी जो आर्मी है हर महाज पर वो हमेशा खड़ी है। इलेक्शन की जहाँ तक बात आ जाती है, आप कहते हैं हार, मानती हूँ बिल्कुल, खान साहब की मौजूदगी में, खान साहब की प्राइम मिनिस्टर हैं ये खान साहब, और इनकी मौजूदगी में हमारे मुल्क का हाल बहुत ही मुश्किल हालात से गुजर रहा है इस टाइम पाकिस्तान हमारा, हमारी आवाम बहुत मुश्किल हालात से गुजर रही है, स्पेशली वो लोग जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत मजदूरी वाले लोग हैं। लेकिन इसके साथ साथ देखा जाए पाकिस्तान में इस वक्त जॉब्स काफ़ी ज्यादा हैं, अगर वो चाहें तो, कौन चाहे, अवाम चाहे तो, बहुत से लोग हैं पाकिस्तान में, मैं बहुत से ऐसे लोगों को जानती हूँ, वो कहते हैं जी हमारे पास जॉब नहीं, आप अगर बाहर निकलें 1 लाख रुपया कमाना आजकल के पाकिस्तान के इस टाइम कोई मुश्किल काम नहीं है। कहाँ आप बाहर निकलने का मतलब यह है, वो घर बैठ कर, एक फर्द है, ठीक है, 3 बच्चे हैं, यानी कि बड़े जवान बच्चे भी हो जाते हैं, 20 साल के हो जाते हैं, बच्चियां बड़ी हो जाती हैं, अगर एक बाप है या भाई है अपनी औलाद को भी, जैसे आपको पता है यहाँ पर बच्चे जो उनसे हैं जो ही बड़े 18 साल, गवर्नमेंट कहती है बच्चों को जो उनसे छोटी छोटी जॉब्स दे दी जाती हैं, अगर हमारे पाकिस्तान में थोड़ा बहुत शऊर हासिल हो जाए, मैं समझती हूँ इस महंगाई पर काबू पाया जा सकता है, हमारी आवाम बच्चियों को भी बच्चों को भी नई एजुकेशन पूरी कम्प्लीट करे, उसके साथ साथ टेक्नोलॉजी भी
उसकी भी एजुकेशन पूरी दें। मैं समझती हूँ कि आने वाले वक्त में वो बेहतरीन अपने मुल्क को एक राह मुतय्यन कर सकते हैं। जो वादे इसने किए थे वो मकान के भी किए थे आपके सामने, पता नहीं कितने लाख करोड़ मकान बनेगा, ये होगा वो होगा, किधर बनेगा। देखिए फिलहाल तो अपने मुल्क वो बेचारा जो सा वो अभी कुछ ही एक, लेकिन इमरान खान से सिर्फ मुझे एक केला है। मैं आपके आपके चैनल के तौसत से उनसे मैं ज़रूर ये बात कहूँगी कि जिस तरीके से वो लोग इमरान खान साहब जिस तरह गवर्नमेंट की जो ज़मीन पर जिस तरह वो प्लाजे बने हुए हैं, बड़े फ्लैट्स लोगों के बने हुए हैं, अगर वो किसी और तरीके से कोई और भी ऑप्शंस होती हैं और भी ऑप्शनल तरीके से वो उसका पैसा वसूल कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूँगी कि वो इस तरह काम ना करें। अच्छा। कि क्योंकि वो ज़ाहिर सी बात है वो बड़ी मेहनत बड़े लोगों ने बड़ी मेहनत से एक एक फ्लैट उन्होंने ख़रीदा हुआ होता है, तो मैं समझती हूँ कि इस लिहाज से वो उसको जो उनसे है ना बात तो मैंने दूसरी भी करनी थी। जज साहब यहाँ पर आए थे कि पता नहीं वो समुंदर बनाएंगे या पता नहीं क्या करेंगे, उसके बाद कोई पीटीआई की ने कोई उस पर बात नहीं की या कोई समुंदर बना या नहीं बना, वो मंगला क्या। देखिए हर चीज़ का एक टाइम चाहिए, हर चीज़ को मैं समझती हूँ टाइम चाहिए। अभी दो साल पहले जज साहब आए थे यहाँ तो काफ़ी यहाँ लोगों ने उनकी खिदमत की थी, तो आपको पीटीआई की ही गवर्नमेंट में हर वो छोटी छोटी नुक्ताचीनी नजर आती है, आपको पिछली गवर्नमेंट्स की वो चीज़ें नजर नहीं आती जिनके दूर असरात रखते हैं। आपको ये बता रहा हूँ ना कि जब उनके यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव आते हैं ना तो ऐसे ही उनसे भी बात की जाती है, ऐसे ही सवाल उनसे भी पूछे जाए। अब बिल्कुल पूछे आप पूछे अगर पीटीआई के तो मैं जरा आपसे वो बिल्कुल पूछे पीटीआई के नून के पूछने हाँ, के या नहीं, नहीं, पार्टी के पूछने का कोई मकसद नहीं, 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 जब आप वो आएंगे ना हाँ, तो अगर आप मेरे अक्सर प्रोग्राम आप तो देखती रहती है, एवरी प्रोग्राम आप देखती है, उनसे इससे भी सख्त सवाल मैं पूछता हूं और वो जवाब देते हैं। जरूर पूछे, आज आपकी बारी है। अच्छा मैं थोड़ा सा आगे चलता हूँ। अच्छा हमारी बहन कौसर ने कैसर ने और हमारी बहन कौसर ने आदल ने और पता नहीं यहाँ पे मुझे और कितने कितने मैसेज यहाँ पे आए हुए, मैसेज काफ़ी हैं लेकिन चलो इन पे मैं नहीं जाऊँगा, ठीक है। फिलहाल तो एक सवाल उन्होंने कहा जी, ये कौसर ने कहा जी सेम फेसेस जो बात आके आपने की थी कि इमरान खान चाहे अच्छा या बुरा वो तो एक सेपरेट इशू है, लेकिन जो आदमी इसने अपने साथ रखे हुए हैं वही पुरानी पार्टियों के थे, और जब इसका ये मैनिफेस्टो तो आप मानती हो ना, इसने कहा था जी मैं एक आदमी पुराना लेके नहीं आऊँगा, मेरे सब नहीं होंगे। पता नहीं इसको क्या हुआ फिर रात को ख्वाब आई क्या हुआ कि इसने कहा जी वो आप भी आ जाओ वो भी आ जाए, तो वो जितनी टोली थी ना वहाँ की यहाँ लेके आ गया। तो ये तो इससे तो आप इतफाक़ करोगे कि जो जिस तरह पहले ने कहा आपने कि यह गलत किया ऐसे नहीं होना चाहिए था, नौजवान भी वहाँ पे थे ना पढ़े लिखे भी ये थोड़ा सा हाँ बिल्कुल मौका देना चाहिए था खान साहब को। खान साहब अगर थोड़ा सा ना इस अगर इन चीज़ों पर अगर अमल दरामद करते तो बहुत से जो पुराने नहीं वो करेंगे, बल्कि अभी मैं समझती हूँ बहुत से ऐसी चीज़ों पर उन्होंने कंट्रोल किया है। लेकिन मैंने पहले भी कह दिया था कि खान साहब खुद एज अ पर्सनली बंदे इंसान खुद जो है बड़े एक ऑनेस्ट हैं और अपने मुल्क पाकिस्तान को सही राहों पर लेकर जाना कोशिश पूरी कर रहे हैं, अपनी तरफ से पूरी उनकी कोशिश है। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो दूसरी पार्टियों से आए हुए हैं और वो खान साहब को चाहिए था उन लोगों को कम अज़ कम वो साथ ना लेकर आ गया थे। ये हमें भी इस चीज़ से शिकवा है, हमें भी इस चीज़ का शिकवा है। कल परसों का न्यूज़ है के को खबरें चल रही हैं, पता नहीं है आपके इलम में होगी ये बात या नहीं, कि वो कह रहे हैं कि लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं कि सुबह के वक्त लोग काम पे जाते हैं आते हैं जाते हैं, कोई जाता है कोई आता है, ठीक है, तो उनको हम डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तो उन्होंने ये तजवीज़ दी है कि भाई ऐसे करें कि जो सुबह की अजान होती है ना फजर की, वो जो इस तरह मस्जिदों के बाहर आपने देखा होगा कुछ लाउड स्पीकर लगा हुआ है, आज तो यूके के अंदर भी ये हो रहा है, लेकिन अल्लाह का शुक्रिया आज तक किसी ने ये तजवीज़ नहीं दी। हम लोग तो यही कहते रहे कि अल्लाह करे कि ये हो हमारे लिए, लेकिन उनकी ये राय आप उसको मॉडरेट कहें आप उसको ट्रेडिशनल कहें आप उसे इत्तफाक करें ना करें, ये व्यूज़ जो हमारे देख रहे हैं लाखों की हज़ारों में तादाद में 180 मुल्क हमको देख रहा है वो उसके जज वो खुद है। लेकिन मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि सुबह की अजान पर पाबंदी लगाना ये
किस लिहाज से इन्होंने ये बात की है, क्योंकि आपके लीडर हैं, हमारे भी लीडर हैं, ऐसी बात नहीं है आपके, तो हमारे बल पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं और मैं समझती हूँ कि हम उनकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं और उनका हर देखिए सब चीज़ें अपनी जगह पर, लेकिन हमारा इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है और कलमा हक कोहे पर पाकिस्तान में हासिल हुआ है। 27 रमज़ान शरीफ को जो पूरा हमारे बुनियाद रखी गई थी, तो अगर ये पहली बात तो ये है कि मैं नहीं समझती कि ये ऐसा करना चाहिए, क्योंकि हमारे लिए मज़हब सबसे पहले है, बाद में हमारी हम हर चीज़ को करते हैं, वो सेकंड ऑप्शन है। देखिए सियासी खींचातानी चलती रहती है और हमारा हम मुसलमान जो से हर बात बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन अपनी मजहब की बात को एक सेकंड भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। कोई मजहब भी नहीं, कोई मजहब भी, चाहे किसी मजहब को भी आप देख लेना, हर मजहब की अपनी अखलाकियात होती हैं, अपने एक जहन से इन्होंने ये बात की। मैं खुदा की कसम आपको उठा के कहता हूँ, मैं खुद एक शक स्टेट में जब मैंने ये न्यूज़ पढ़ा या देखा या मुझे कोई इंफॉर्मेशन आई है कि ये कह रहे हैं कि नहीं जी लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो नहीं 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 लोग डिस्टर्ब क्यों होंगे, लोग तो चाहते हैं अजान, हम ये आपको पता है फ़ोनों में यहाँ पर अजान डाउनलोड करते हैं, बात कर रहे हैं और हाँ। कहीं सुबह की बात कर रहे हैं कि सुबह की जो होती है ना वहाँ पे लोग अपने घर में आप करें, ये नहीं कह रहे कि ना करें आप, ये गलत लोगों को हम ये शायद कोई समझ में किसी की समझ में गलत इन्फॉर्मेशन आ जाए कि नहीं उन्होंने कहा जी फजर की नमाज आप पढ़ें, ऐसी बात नहीं है, या आप अजान ना दें, बिल्कुल है, उन्होंने सिर्फ ये कहा या ये आगे पीछे रूमर यहाँ से डिस्पैच हो रहे हैं कि भाई सुबह की अजान देते वक्त लोग डिस्टर्ब होते हैं जो रात को सोते हैं या उठ नहीं सकते हैं या उठते हैं या कहाँ पर आते हैं या जाते हैं, पर अगर वो बात की जाए तो फिर तो हमारे लिए सब के लिए फजर की अजान इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हमारे पर फ़र्ज़ है वो। लेकिन इसके हवाले से मैं चाहूँगा, मैं ये देखिए पहली बात तो ये मैंने पहले भी आपसे कहा है कि हमारे लिए ये बहुत ही, अगर इस तरह की पाबंदी तो अजान पर पाबंदी लगा ही नहीं सकते और ना ही लगती है स्पीकर पर ना, स्पीकर जो ऊंची आवाज़ में, बिल्कुल उसकी तो दूसरी बात अगर मैं यहाँ पर देखूँ, देखें हर चीज़ का एक तरीका भी होता है, कई महल्लों में आप स्ट्रीट्स में पाकिस्तान में देखें वो जब स्टार्ट होते हैं तो होते ही चले जाते हैं। रियली हमें होना चाहिए, हम मज़हब के इस्लाम के देखें वो सुर के साथ, अच्छा बहुत लंबी सुर, मैं गलत बात नहीं, मैं भी हो सकता है इमरान खान साहब ने उस चीज से थोड़ी सी बात की होगी ना, 90 साल का, अब आपकी आवाज जो है जिस तरह वो कहते हैं ना दबल के साथ, आप जो दबंग के साथ जो है ना आपकी आवाज़ है, मेरी आवाज़ है, हर आदमी की ऐसे तो नहीं होती आवाज़ है। जरूर होती है नहीं, एक बाबा 80 साल का 90 साल वो तब चढ़ा आस्ता नहीं आवाज़ किस अंदाज से उन्होंने कहा है ये मैं नहीं जानती, अच्छा। लेकिन अजान पर पाबंदी हम मुसलमान होने के नाते अजान मैं समझ गई आपने कहा स्पीकर पर नहीं दे, ऊंची आवाज से आप ऊंची आवाज में स्पीकर पर डिस्टर्ब आप अपने घर में अजान दें या नमाज पढ़े लेकिन बार आवाज में, लेकिन हम मुसलमान है डिस्टर्ब होना पसंद करते हैं अजान के, हम क्यों ऐसे, कभी कोई कह सकता है, कभी भी कोई नहीं कह सकता। एनीवे ये चीज़ गलत है, अगर खान साहब ने ये कही है हम इस चीज़ को कोई भी ना मानता है और ना मानेगा, तो एनीवे इस चीज़ को हम रिजेक्ट करते हैं इस चीज़ को। अच्छा ठीक, तो बहरहाल ये बात होनी नहीं चाहिए, किस अंदाज़ से किस तरीके से उन्होंने कहा, सोशल मीडिया पे आपको पता काफी इन्फॉर्मेशन जी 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 बिल्कुल, इसलिए और क्योंकि इस चीज के लिए तो आपको पता है अजान की बात अगर होगी तो पीटीआई वाले भी खड़े हो जाएंगे कि हम ये काम होना ही नहीं चाहिए, क्योंकि हम सब मुसलमान हैं, बिल्कुल तो वो सब मुसलमान, हम पीटीआई तो खैर बाद में है, मुस्लिम लीग बाद में है, सियासी कैद में सियासी तनाव और खिंचाव चलता रहता है, उसका तो कोई फर्क नहीं है, लेकिन असल चीज़ होती है हमारा मजहब। अच्छा अभी मेरे पास 4 मिनट है और आखिरी 2 मिनट में या 3 मिनट में मैं चाहूँगा कि ये तो आज का प्रोग्राम था, अभी मौजूद मेरे पास और थे, लैंड रजिस्ट्री के हवाले से भी मैंने बात करनी थी, क्योंकि आजकल सिस्टम बन गया है कौंसलेट के अंदर या पीटीआई ने जो सिस्टम किया कि आप यहाँ से अपनी लैंड को रजिस्टर करवा सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल उसमें मैंने बात करनी थी, मेरे पास टाइम नहीं है, लेकिन आपसे ये बहुत लंबे डिस्कशन है, अभी मैं इसको भी मार्क कर देता हूँ, ये भी आपने कवर करना है अगले दिनों में, क्योंकि लैंड रजिस्ट्री में लोगों को बहुत से बात की थी इस बारे में, वो तो किसी
के साथ मैं आपको मैं इसीलिए बता रही हूँ, वो बात नहीं करते हैं और अगर वो बात ना करें, मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि मैं खुद भी एक दो बार आजमाऊंगा, अगर मुझे ऐसा फील हुआ कि वो बात नहीं कर रहे हैं, लोगों को टाइम नहीं दे रहे हैं या लोगों से कोई मतलब कंप्रोमाइज नहीं कर रहे, या तो फिर यकीन करें आप कि फिर मैं उनसे मजीद यहाँ पे तो बात भी हम चला सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन पहले हम कोशिश करेंगे कि उनसे बात करें और इन्फॉर्मेशन लें। अगर उनके पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन, तो लोगों को आवाम की, वो अवाम के लिए बैठे हुए हैं, उनको वेजेस अगर तनख्वाह दे रहे हैं तो अवाम के टैक्स पेयर का पैसा, चाहे वो इंडिया का, पाकिस्तान का पैसा, इंडिया का, बांग्लादेश का, वो टैक्स पेयर का पैसा, उनका अपना पैसा तो नहीं है वो, तो उससे भी बात करेंगे और पाकिस्तानी एम्बेसी की भी बात करेंगे। ये दो मौजू थे मैंने कवर करने थे, मेरे पास टाइम ही नहीं है कि मैं वो कवर करूँ, ये बड़े अहम और दोनों ये कर आ, तो थोड़ा सा मैंने कहा ना कि ओवरसी वोटिंग का और वो ये जो था और एक दो और मसले से, तो नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह न्यू ईयर के बाद इंशाल्लाह ये दो मौजू हम जरूर कवर करेंगे और उनको भी दावत दूंगा मैं, अगर वो आएंगे तो जी बिस्मिल्लाह, अगर नहीं तो हम सबको पूरी दुनिया को बताएंगे कि भाई ये लो हमने उनको दावत ऑफिशियली दी है और वो उसको रिस्पॉन्ड नहीं दे रहे या नहीं आ रहे, और मुझे उम्मीद है कि वो ऐसा नहीं करेंगे क्योंकि वो पूरा तावन करेंगे हमारे साथ। तो आगे में एक मिनट के लिए मैं लोगों को रिमाइंड करता जाऊं कि जो हमारी कांची टीवी की लाइव चैरिटी अपील चल रही है, इस प्रोग्राम के बाद भी चलेगी, बल्कि पूरा ये क्रिसमस का जो पीरियड है ये दो हफ्ते के लिए ये कांची टीवी लाइव अपील भी चल रही है, आप लोग ज़रूर इसको सपोर्ट करें। ये आपका टीवी है, आपने इसको चलाना है, आपने आपके तावन से ये चलेगा, तो ये प्रोग्राम जो आप देख रहे हैं लोग खुश हो रहे हैं, लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, ये प्रोग्राम यकीन करें कि ऐसे नहीं चलते, इनको हर किस्म जैसा इंसान होता है, अरे भाजी सिंपल एक गाड़ी है, पेट्रोल डालेंगे तो गाड़ी चलेगी, इंसान है खाएगा तो उठे बैठेगा, ये सिस्टम ये टीवी का होता है कि इसको आप सपोर्ट करेंगे, फाइनेंशियल सपोर्ट करेंगे तो ये टीवी चलेगा और चलता भी है दिन रात सुबह शाम, हर डिफरेंट प्रोग्राम आप यहाँ से देखते हैं, तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप कांची टीवी को ज़रूर सपोर्ट करें और कीप कांची टीवी इन योर काइंड फ्रेज ड्यूरिंग दिस फेस्टिव पीरियड। भाजी 30 सेकंड भी नहीं है हमारे पास, 10 सेकंड है, कोविड के हवाले से मैंने बात आपसे करवानी थी कि लोग टीके नहीं लगवा रहे, तो उन लोगों से भी मैं कहूँगा कि असल बात तो मैं भाजी से करवानी थी, मैंने आपको कन्विंस करने के लिए मेरे पास सिर्फ 40 सेकंड्स हैं, लेकिन नेक्स्ट टाइम ये भी मौजू हम बहुत जल्दी कवर करेंगे कोविड का भी, लेकिन फ़िलहाल आपको ये बताता हूँ कि आप बच के रहें, ये जो न्यू वायरस है ये बहुत डेंजरस है, 1000 लोग यहाँ अफेक्ट हो रहे हैं, बल्कि पूरा नैदरलैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स इन्होंने बंद कर दिया, बाकी दुनिया के भी मुल्क ये बंद कर रहे हैं, तो उसके हवाले से मैं आपको बता रहा हूं कि प्लीज मेक श्योर यू टेक द वैक्सीन, बोथ द वैक्सीन एंड द बूस्टर, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू, फॉर योर फैमिली, फॉर योर हेल्थ, फॉर योर लव्ड वंस, सो मेक श्योर यू टेक द बूस्टर्स इन द कमिंग वीक्स, नीदर माई सेल्फ कांची टीवी माई गेस्ट और एनी बॉडी इज रिस्पॉन्सिबल, प्लीज सीक योर इंडिपेंडेंट मेडिकल एडवाइस बिफोर यू टेक द बूस्टर, स्पीक टू योर डॉक्टर, टू योर जीपी, बट एज अ गाइडेंस वी एडवाइज यू टू टेक द सेम टाइम सेम प्लेस, योर ब्रिटेन नेक्स्ट वीक नेक्स्ट मंडे, मेरी क्रिसमस टू एवरीबॉडी, लव पीस एंड रिस्पेक्ट टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू, and happy new year, see you same time same place.